معزز ناظرین سامعین و حاضرین السلام علیکم صدا و ساز کے اس پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں صدا و ساز کا یہ پروگرام ٹھاٹھوں پر مشتمل راگ اور راگنیوں کے حوالے سے پیش کیا جاتا ہے جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ٹھاٹھوں کی تعداد بلکہ لاتعداد ہیں ٹھاٹھ لیکن اساتذہ کی نظر میں 10 مشہور ٹھاٹھ ہیں اور یہی ٹھاٹھ ہم نے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے اور اسی ٹھاٹھوں کے حوالے سے کچھ راگ اور راگنی ہیں جو تقریباً 70 کے قریب ہیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کی اور آپ کو سنوائی آج ہم ٹھاٹھوں اور راگوں کی بندش سے نکل کر ایک دوسری طرف آتے ہیں ایسے فنکاروں کی طرف آتے ہیں جن کو موسیقی پر اتنی دسترس حاصل ہے کہ وہ ایک ہی راگ میں مختلف راگوں کا استفادہ کرتے ہوئے اس راگ کے سنگھار میں اضافہ کرتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارے قوال حضرات ایک ہی کلام میں مختلف شعروں کی گرا لگاتے ہیں یعنی وہ ایک ہی کلام میں مختلف شعرا کا کلام شامل کرتے ہیں لیکن مفہوم قائم رہتا ہے اسی طرح ہمارے نامور فنکار ہیں جو ایک ہی راگ میں مختلف راگوں کے پھول اس طرح چنتے ہیں کہ وہ گلدستہ خوبصورت لگنے لگتا ہے ایسے ہی ایک فنکار جو کہ اس وقت ہم میں موجود نہیں طفیل نیازی صاحب ہیں طفیل نیازی صاحب کے ہر گیت کو لوگ گیت مالا کہتے ہیں لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کی سمجھ سے وہ گیت مالا بالاتر ہے وہ اسے بیدار گائکی کا نام دیتے ہیں بیدار گائکی والے لوگ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک راگ سے دوسرے راگ میں چلے جاتے ہیں لیکن طفیل نیازی صاحب کا یہ خاصہ ہے کہ وہ ایک راگ سے نکل کر دوسرے راگ میں جا کر واپس اسی راگ میں اس طرح آتے ہیں کہ راگ کا تاثر بگڑنے نہیں پاتا اور یہی چیز ان کو ایک منفرد مقام دیتی ہے موسیقی کے اندر آج طفیل نیازی صاحب ہم میں موجود نہیں لیکن ان کی نمائندگی ان کے دو فرزند ارجمن بابر نیازی اور جاوید نیازی کر رہے ہیں تو حضور جاوید صاحب اور بابر صاحب یہ تو بتائیے کہ جب ہم طفیل نیازی صاحب کی بات کرتے ہیں تو بات ذہن میں آتی ہے کہ وہ ایک بہت عظیم فنکار ایک منفرد فنکار جس نے کہ مختلف راگوں اور ٹھاٹوں پہ ایسی دسترس حاصل کی وہ تو ان کے گیت سنتے ہیں لیکن آپ اس شعبے میں کس طرح آئے اور آپ نے وہ مہارت کیسے حاصل کی اس میں جب آنکھیں کھولی تو انہی کو دیکھا اور انہی کو سنا تو بس ان کی طرف دیکھ کے شوق پیدا ہوا اور انہی کی گائکی دل کو بھائی پھر جہاں سونا گھڑا جاتا ہے تراشا جاتا ہے تو وہاں ذرے گرتے ہیں تو ان کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی ہم نے ماشاءاللہ ہمارے لیے دعا کریں کہ ہم اس میں کامیاب ہو اچھا جاوید صاحب ایک اور بات ہے آپ ابھی بات کر رہے تھے کہ یہ جو بیدار گائکی کی جو ایک بات چلی ہے اس میں آپ بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے وہ ذرا بتائیے ہمارے ناظرین کو ہاں وہ کچھ یوں تھی کہ ابا کو استاد امیر علی خان دور والے ان کا ایوارڈ دیا گیا تو استاد ولید حسین خان انہوں نے ایوارڈ دینا تھا تو ابا گا کے جب بھٹے تو استاد ولید حسین خان اسٹیج پہ آئے انہوں نے ایوارڈ دینا تھا تو پہلے کچھ ابا پہ وہ بولے جو مجھے بڑا اچھا لگا یہ کہ انہوں نے اسی بیدار کی وضاحت کی نا وہ یہ کہ کونج جو ہے ہمیشہ ڈار میں جاتی ہے ان سے جب یہ کونج ہٹ جاتی ہے تو وہ بیدار ہو جاتی ہے وہ لاکھ کوشش کرے اپنی جگہ پہ جانے تو وہ جگہ نہیں لے پاتی مگر طفیل صاحب جو تھے ہمارے والد صاحب وہ ڈار سے ہٹ کے پھر ڈار میں گھس جاتے تھے اور نہ ادھر والی کونج کو تکلیف ہوتی تھی نہ ادھر والی کونج کو واو. وہ اس طرح ڈار میں مکس ہو جاتے تھے وہ لگتا تھا کہ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے بڑی اچھی لگی بات ان کی بہت اچھی بات ہے بابا نیازی صاحب یہ تو انہوں نے بتایا بیدار کی گائکی کے بارے میں لیکن یہ بتائیے گا کہ طفیل صاحب نے جب شروع کیا تو شروع سے وہ کلاسیکی کی انگ کی طرف مائل ہوئے یا فوک سے نکل کر کلاسیکی کی طرف آئے
आज से आप 40-50 साल पीछे जाएं तो लोग गीत गजल जो कुछ भी गाते थे वो एक ही राग में गाते थे। मैं पहले भी एक मरतबा ये कह कहा है मैंने, और बड़ी खुशी की बात है, बड़ी इज्जत की बात है कि हमारे वालिद साहब ने इस रवायत को इस दुनिया में डाला। और जब उन्होंने रागों को मिक्स किया तो बहुत से बड़े बड़े असातिज़ा जो मसीदी के थे उन्होंने इस पर बड़ा एतराज़ किया कि इसको फैलने दिए। रेडियो पे उन्होंने कहा, टेलीविजन वालों को कहा कि ये राग बिगाड़ते हैं, एक राग में बाकी सारे राग करते हैं, उनकी पर्सनैलिटी उनका ये जो कुछ भी होता है ये ख़राब करते हैं, तो उनको रोका जाए कि एक ही राग में गाएँ जैसे कि गाया जाता था। तो इसकी बड़ी मुखालफत होती रही, लेकिन उन्होंने इसी को कायम रखा। और आज अल्लाह का शुक्र है कि आप देखते हैं कि कोई बंदा एक राग में कितना भी अच्छा गा रहा हो, लोग कमेंट्स देते हैं कि जी बहुत अच्छा सुर में गा रहा है, लेकिन सीधा सीधा गाता है। जितनी देर रागों को मिक्स नहीं करते उतनी देर उसको आजकल गायक ही नहीं मानते। जहाँ जहाँ हमारी मौसीकी गाई जाती है अब यही मौसीकी गाई जाती है, तो इसकी रवायत इसका बहुत अच्छी थी। वो जैसे ये कहा जाता है कि ड्रामा जब शुरू हुआ ग्रीक ट्रेजेडी के बारे में कहा जाता है तो उसके उसूल बनाए गए, पहले ड्रामा लिखा गया उसके बाद उसूल बनाए गए। उन असूलों में तीन चीज़ें बड़ी थी, यूनिटीज, यूनिटी ऑफ स्पेस, यूनिटी ऑफ टाइम, यूनिटी ऑफ एक्शन। और ये कहा था कि कोई भी ड्रामा जो इससे हटकर होगा वो ड्रामा नहीं होगा। लेकिन बाद में ऐसे नामवर कदावर शख्सियतें आईं, शेक्सपियर, मोलियर, रासीन, कॉर्नाई, जिन्होंने तमाम यूनिटीज तोड़ी और उसके बावजूद बहुत अजीम ड्रामेटिस्ट कहलाए। तो मेरा ये ख्याल है कि तुफैल नियाजी साहब भी उसी रविश पर हैं। हो सकता है अभी जो असातिज़ा हैं हमारे उससे नाला हैं, लेकिन किसे पता कि ये ट्रेंड ऐसा चले कि सब लोग इसी को फॉलो करें। आजकल तो यही हो रहा है। ख्वातीन व हज़रात, इसी हवाले से हम आज का जो प्रोग्राम है वो तुफैल नियाजी साहब के गीतों पर ही मुश्तमिल है। और जिस तरह उन्होंने गाए, हम सबसे पहले सोनी को लेते हैं जिसमें उन्होंने खूबसूरत पंजाबी गीत गाया। Thank you.
आपने मुलायजा फरमाया सोनी राग साजिने पर, अब हम देखते हैं कि इसी राग को तुफैल नियाजी साहब ने किस तरह अपने गीत में ढाला है। दिल विच की हैरानी वे नीवी नजर जावे चुप कीता दिल विच की हैरानी वे किधरों साड़ी वाकफ होई किधरों साड़ी वाकफ होई किता खूब टकारानी राया नाल मजाका कर दी की तेरा वरतारानी राया नाल मजाका कर दी की तेरा वरतारा दी पीगा झूठ दिया ने वे की पीगा Thank you.
ए मखमूर जवानी मेरी कोई दिन दा चमकारा तू, ए मखमूर जवानी तेरी कोई दिन दा चमकारा नी। मैं ता पुछ दी तैनू अड़िया मैं ता पुछ दी तैनू अड़िया तेरा मुल्क मुकानी शहर की तेरा दस दे पता निशानी वे किए नाम शहर की तेरा दस दे पता निशानी वे जानी बाप प्यारा नी की मां लालो दा पुत अड़िए जानी बाप प्यारा नी है मशहूर जमाने अंदर साडा तख्त हजारा नी है मशहूर जमाने अंदर साडा तख्त हजारानी है मशहूर जमाने अंदर साडा तख्त हजारानी। खवातीन हजरात हम अब आपको एक और राग की तरफ ले चलते हैं राग ललता। पहले हम आजम चिश्ती साहब से पूछेंगे कि राग ललता है क्या चीज। जी ये मैं अर्ज करूँ कि पांच सुर का राग है और इसमें दोनों मध्यप यूज किए हुए हैं, तो हम पेश करते हैं आपकी खिदमत में। मुलायजा फरमाइए साजीने पर राग ललता। मोरे जागे भाग da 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 da
साजिने पर राग ललता आपने सुना। अब हम ये देखते हैं कि इसी राग को तुफैल नियाजी साहब ने किस तरह अपनी गीत में ढाला है। इस दफा उनके छोटे फर्जंद बाबर नियाजी साहब उनका गीत सुनाएंगे। मुलाहिजा फरमाइए। परवा जुल्म
आपने ये गाना सुना, इसमें मैं एक चीज़ की वजाहत करता हूँ। हमारे एक बड़े प्यारे दोस्त हैं, मौसीकी से काफ़ी उनको दिलचस्पी है, ये महज इत्तेफाक है कि वो इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर भी हैं। उन्होंने बड़ी छोटी उम्र में तुफैल नियाज़ी साहब को सुना, उस ज़माने में जबकि ये जिस जगह लोक फनकार गाया करते थे या परफॉर्म किया करते थे उसे अखाड़ा कहा जाता था। तो बकौल उनके, कहते हैं अभी तक वो तासर उनके जहन पे बिल्कुल ताज़ा है, और वो उनको ऐसे महसूस होता था जैसे जो गाने के बोल हैं, ये राग की जो शक्ल है वो तुफैल नियाज़ी साहब को सामने नज़र आ रही है और वो उसको देखते हुए बयान करते चले जा रहे हैं। यानी इसका मकसद ये था कि वो हर लफ्ज़ जो था वो इंसान के दिलों में डूब जाता था और वो समझ में आ जाता था। मेरा उसके एक और तासर है, वो ये है कि गुलोकार के साथ साथ, फनकार के साथ साथ वो एक बहुत बड़े ड्रामेटिक आर्टिस्ट भी थे। यानी वो सिर्फ ये नहीं था कि गाना गाते थे, बल्कि ये थे कि वो अपने एक्सप्रेशन से, अपने हाथों के इशारों से वो पूरी शक्ल जो थी उसकी, जैसे कि वो राग में ढालते थे उसी तरह वो अपना एक अदाकार की तरह वो अदा करते थे। इसलिए ये कहना बिल्कुल दुरुस्त होगा कि बहुत बड़े परफॉर्मर भी थे। और शायद इसकी वजह यह भी है कि जो परफॉर्मर हैं जिस ज़माने में वो गाया करते थे कि 2000 3000 का मजमा है, 4000 का, 5000 का मजमा है, और ना माइक है ना कोई और इस किस्म की लवाजमा जो आजकल आपको मिलती हैं, खुले मैदान के अंदर वो गा रहे हैं और हर तक वो आवाज़ पहुंच रही है, उसके लिए वॉइस प्रोजेक्शन भी थी, यानी बहुत सारी चीज़ें थी, वो सारी जो हैं वो उनमें थी। मैं ये पूछूंगा बाबर साहब से कि क्या उन्होंने गायकी के साथ साथ उनकी ये जो फनकाराना सलाहियतें थी उसको भी अपनाया है। मैं एक बात यहाँ कहनी चाहूँगा, मेरे वालिद साहब जनाब तुफैल नियाज़ी साहब जो थे, उनकी एक बहुत खूबी ये थी, बहुत बड़े रिसर्चर थे वो म्यूज़िक के। हमने जब भी उन्हें देखा, मोस्टली घर में जब भी देखते थे तो कम ही वक्त होता था कि हम लोगों से इधर उधर बात बात करना, ज़्यादातर हारमोनियम से उनका लगाव होता था और मौसीकी में ही रहते थे और नई नई चीज़ें और नए नए राग तलाश करते थे और लोगों तक पहुंचाते थे। उनके बहुत सारे राग उन्होंने ऐसे मुतारफ करवाए जो नहीं गाए गए, असातिज़ा ने भी नहीं गाए, और राग तो इतने सारे हैं समंदर है। लेकिन उनकी कोशिश थी कि ऐसा राग लेके हम, जैसे अभी ललिता का जिक्र हो रहा है, तो ये राग हमारे सुनने में नहीं आया, ये उन्होंने इसको पढ़ा, इसकी अस्थाई देखी, काया है क्या, इसका कहाँ से आया है, किधर का नाम है, कौन है ये, इसका सारा कबीला खेश पता करके फिर इसका उन्होंने बनाया लगियां जवाब न देनियां, चढ़ सूली ते वेनियां, अखियां लगियां जवाब, बड़ा मशहूर उनका गीत। परफॉर्मेंस के बारे में ये था कि वो हमें ये कहते थे कि बेटे मसलन की जाना मैं कौन बोलिया, अगर तुम इसको गायक बन के गा दोगे तो गाना है गा ही दोगे, इसमें एक्सप्रेशन नहीं आएगा, अगर तुम बुल्ले शाह बन के गाओगे तो इसमें एक्सप्रेशन खुद ब खुद आ जाएगा। तो अगर हीर का कोई गाना गाते हो तो हीर बन जाओगे तो एक्सप्रेशन की जरूरत नहीं, खुद ब खुद वारद कर लो। रांझा, जैसे कि मेरे वालिद ने रांझा का मैं नहीं जाना खेड़िया ने नाल इस तरह के गीत गाए, तो लोगों ने, जिन लोगों ने सुना उनको सामने, वो कहते थे कि हमें वो ही अभी तक तसव्वुर में यही है कि जो असल रांझा था वो तुफैल नियाज़ी ही था। ये तो ख़वातीन हज़रात, हम आपको अब एक और राग की तरफ ले चलते हैं, उसका नाम है राग आशा। हम पहले राग आशा के बारे में कुछ मालूमात जनाब गुलाम फरीद निज़ामी साहब से लेना चाहेंगे। जी निज़ामी साहब, राग आशा सुबह का राग है। ये राग बिलावल ठाट में है। बाज़ औक़ात ऐसा होता कि गायक अपनी उस राग को खूबसूरती के लिए या अपने आप को खुश करने के लिए कुछ उसमें सुरों की उसमें बढ़त कर देते हैं, बढ़ा देते हैं उसका। और कुछ राग ऐसे भी हैं जो दो ठाठ के नज़दीक तीन रागों में से वो राग होते हैं कि एक सुर अगर थोड़ा सा अजाफी अगर कोई लग जाए तो दूसरे ठाठ में वो राग चला जाता है।
इसी तरह से राग आसा जो है उसमें भी यही सूरत हाल है कुछ, कि अगर तीवर निखात से इसको गाया जाए तो बिलावल ठाट में है, और इसके साथ साथ अगर इसमें कोमल निखात के सुर का इजाफा कर दिया जाए वापसी पे तो यही राग खमाश ठाट में चला जाएगा। मामूली सा फ़र्क है ये, तो ये गायक के अपने उस पर है, इल्म के ऊपर कि वो अपने इल्म का कैसे इस्तेमाल करता है। और तुफैल नियाज़ी साहब ने बहुत अच्छा ये राग आसा उन्होंने गाया है, और इसमें उन्होंने खूबसूरती से इसमें कोमल निखात भी इस्तेमाल किया, खमाज के अंग में भी इसको लिया है, और बल्कि और खूबसूरत इसमें सुर इस्तेमाल किए हैं, कोमल धैवत का इस्तेमाल है। तो इस तरह से इस राग को उन्होंने बहुत ही खूबसूरत फूलों के रंगों की तरह से सजाया है, लेकिन राग आसा जो है ये तीवर निखात से और सुबह का राग है।
सुभान अल्लाह। इसी राग को, राग आशा को तुफैल नियाज़ी साहब ने एक बड़ी खूबसूरत गीत में ढाला है, मैंने जाना खेड़ियाँ दे नाल, बहुत मशहूर गीत है उनका। ये गीत सुनते हैं उनके फर्जंद जावेद नियाज़ी साहब से। शौल जहां
मैं तो नहीं मंचा चार होंदियाँ दोनों जावेद और बाबर सुनाएंगे आपको, तो मिलाइजा फरमाइए। चार मजे दिन रखनिया राजा वे तू जीवे जुगा लोका पाणे वे तू चाक मजे अते मेरे सिर दा साई लोका पाण तेनु कटा गालिया अते दिल विच देवा दुआई माल मेरा जड़ तेरी अते मोई बिना बरना चाक सधाया तख्त हजार दसाई दे जवाब असा खदान चलिए सखरान चलिए इथे टिकना मुनासिब ना ओ सांवले तूने मचा चार दुनिया।
I'm not afraid.